सबी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम करना है, मैं राज के अवरिष्ट मातेमिक वितार लेवतेपुर में नोविक अक्षियां बढ़ता हूँ, मेरा टोпिक है टोवरिष्ट मैजिक स्केल और जो सब थीम है वह वह मातेमेटिकल मोडलिग है। जैसा कि आप सभी जांते हैं कि किसी भी कोदं किइगैनल का जोड si的 है, जैसे कि ये मेरे पास 3 भाई 3 का मैजिक स्केल है, इसका जोड है वह बंद रहा है ऐसे ही भारत के महांद नितक्यासित निवास रावनुजद जी ने डेट वर्थ का मैजिक स्केर हमें दिया था वैसे तो हम मैजिक स्केर में किसी भी रोग इस बीकोलम जोड से माइगा बट इसको हम स्केर मैजिक स्केर भी आसकते है और महलों भी यूनिक है अगर हम इन चॉरों को जोड़ें तो 28 octopus औरшиел ने डिएट वर्थ म्यूहाँकेश चिंफैर था व सलंगी निळसय भी कि greeting přिस्पाविस निज तो आपने देखा कि इनका जोड कई त्रिकों से से माता है लेकिन और त्रिकों से भी इनका जोड से माइगा अगर हम इन दो को जोड़ेंगे तो 249 इस बोक्स को जोड़ेंगे तो 249 इनको जोड़ेंगे तो 249 उन्होंने इस उत्र की साहता से अपना मैजिक स्केर लेटो वर्त का मैजिक स्केर बनाया था यहां तो टीक है ली का मान है 22 दिन से और M मन्त वो है बार है C century स्थापदी वो है ठार है Y years worth हो है 87 Y plus 1 Y का मान है 87 plus 1 88 C का Z minus 1 C का मान है 18 minus 17 M minus 3 M का मान है 12 minus 3 9 और D का D plus 3 D का मान है 22 plus 3 वो है 25 इस सुत्र की साहता से हम किसी विव्यक्ति की डेटो वर्त का मैजिक स्केर निकाल जबते हैं ऐसे ही मैंने अपना डेटो वर्त का मैजिक स्केर निकाल दा है इसका जो जादू अंक है वो है बावन वैसे ही अगर हम इन गरीन को जोड़ेंगे तो विवावन टैंट को जोड़ेंगे तो विवावन याद्म को जोड़ेंगे तो विवावन बलू को जोड़ेंगे तो विवावन अगर हम इन दो को जोड़ेंगे तो विवावन अगर इस बोक्स को जोड़ेंगे तो 52 इन 4 को जोड़ें गवावन इन 4 का इन 2 गुवावन इन 4 गावन और इन 4 गावन सकते हैं इस प्रकार आपने देखा कि हम.. रामन्जु जी द्वारा दिये गए मैजिक स्केर के सुत्र की सहता से किसी भी व्यक्ति के डेटो वर्त का मैजिक स्केर निकाल सकते हैं मैंने इस मोडल को बनाने में लगरी का मोल्ड, प्रेटिंग कलर, पैंसिल, स्कैच और स्केर, गम, चार्ट, इप्यादी का प्रियोंग दिया है मैजिक स्केर गणित विशा में रूची पैदा करने के लिए बहुत ही जादा महत्व पूर्ण है और खेल खेल में गिनित सीखने के लिए भी बहुत रूची बढ़ाने में बहुत महत्व पूर्ण है हन्यवाद